हेलो। हेलो, मैं बोल रहा हूँ जिसे तू कल तक अपनी जान कहती थी। और सुन, प्यार के भीख मांगने के लिए कॉल नहीं किया है तुझे, वो तो वैसे भी तेरी औकात की बात नहीं है। आज किसी ने तेरे बारे में पूछा, उन्हें तो बता नहीं पाया, तो सोचा तुझे ही बता दूं। तो सुन, एक साथ दो लड़कों से बात करना ये तेरी आदत में शुमार है। किसी से सच्चा वाला प्यार करना, अरे ये तेरी औकात से बाहर है। मैंने अंधा विश्वास किया था तुझ पे और तू मुझे धोखा देती रही, मेरे पीठ पीछे किसी और से मिलती थी और आई लव यू मुझे कहती रही। खुद को पल पल कोसता रहा, लगा तू मुझसे रूठी थी, पर धीरे धीरे समझ आ गया तू तो साली झूठी थी। मैं रात भर तेरे रिप्लाई का इंतजार करता था और तू अपना सारा वक्त किसी और पर लुटाती थी। अरे घंटों घंटों तेरा नंबर बिजी जाता था और पूछने पर बहन का कॉल आया था ये बताती थी। मैं फिर भी मानता रहा तेरी हर बात, प्यार के नशे में समझ ही नहीं पाया तेरी औकात।